हेलो एवरिवन अगर आप चाहते हैं कि आपके बेबी रैश्च फ्री और हेल्थी रहे तो आप इस वीडियो को लास तक जरूर देखेगा तो यहां पर मेरे पास है टाटा प्रोडिक डाइपर और पैंपर्स डाइपर मैं यही दोनों डाइपर्स यूज़ करती हूँ अपनी बेबी के लिए तो टाटा प्रोडिक डाइपर इस वेरी मच अफोड़ेबल यह 9.99 रुपीस का है बट आप गॉत इट ओनली फॉर 600 रुपीस जस्ट फॉर 600 रुपीस मैंने इसे लिया है ताटा प्रोडिक अप टू टू लवर्स लास्टिंग है और पैंपर्स पैंपर्स पैंपर कुछ बें में इसे मैं प्रुपीस में लिया है फ्लाबर्स लास्टिं है, सो हम इसको ओवरनाइट यूज़ कर सकते हैं और डे टाइम में अराउंड 7-8 आवर्स हम पांपर स्पांट यूज़ कर सकते हैं यह एक पांपर यह उसको निकाल देंगे, क्योंकि 7-8 आवर्स में यह कंप्लेटली फुल हो जाएगा इन डे टाइम और अधर टाइम आप यह यूज़ कर सकते हैं, मैं यह यूज़ करती हूं अपनी बेबी के लिए हेरे पास यह दो टाइप में अवेलेबल है, यह यह रेडी मेड है और यह स्टिच की करवाया हूँ है इसके उपर हम रखेंगे कॉटन क्लोथ फूल करके, विए इसटेट अनर बेबी सो इसको हम को चेंज करते रहे ना बट स्टिल इस वेरी गॉड़ आज इसको प्लस्टिच करवाया है इसके उपर भी हम ये cotton cloth ऐसे folded रखके बेबी के उपर यूज़ करेंगे लीक ना हो इसके लिए हम यूज़ करेंगे एक प्लास्टिक ये ऐसे market में available होता है इसके उपर इसको ऐसे हम फोल करके पिना सकते हैं और ये पहना रहे हैं तो आपको ये quick dry यूज़ करना बहुत जरूरी है इसके उपर अगर आप बेबी को सुलाएंगे अगर इसके बाउज़ भी ये लीक होता है तो quick dry शो कर लेको आपकी बेड खराब नहीं हो वह डाइपर्स हैं इसको आप ओवरनाइक यूज़ कर सकते हैं और देटाइम में ये यूज़ कर सकते हैं कहीं पर बाहर जाना हो या कहीं भी जाना हो इसमें अलोवेरा लोशन है तो ये बेबी को अच्छा रखेगा ये यूज़ कर सकते हैं सो आपको एक affordable range में हो जाएगा दोनों का अगर आपने एक एक पैक ले लिया है तो आपको आपको आराम से दो महीने यूज़ आएगा और तो बंस आराम से यूज़ आएगा क्योंकि आप एक दिन में सिर्फ ये डाइपर और ये डाइपर ये योज़ कर भीज़ आएखरा और वियुझ लखा है किया कि बचार सकते हैं और दिन दो 5 आप ये यूज़ केजिएगा तीनों गाला ये यूज़ करता है अपको सेटम केर ऑल यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है फॉर्स आपको यूज़ बीद अप इरे उनड़ एक ये बाद ही आप उसे कुछ भी पहनाईएगा ये सीबा मेक का स्कीन के रॉयल है और ये बेस्ट है ये कभी भी बेबी को राशिस होने नहीं देगा थैंक ये अज़िए